एक सुंदर गांव में एक बूढ़े दादा रहते थे और उनके आंगन में था एक बड़ा सा आम का पेड़। हर दिन दादा बच्चों को पेड़ की छांव में बैठाकर मज़ेदार कहानियां सुनाते और मीठे आम खिलाते। वो पेड़ दादा का सच्चा दोस्त था, जो उन्हें छाया, हवा और साथ देता था। साल बीत गए। एक दिन दादा उसी पेड़ के नीचे सदा के लिए सो गए। सालों बाद जब पोता लौटा तो उसने पेड़ को गले लगाया और बोला, धन्यवाद दादा, आप अब भी यहीं हैं। पर वो लड़का जोर से रोने लगा क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।